दोस्तों, बारिश जोरों की हो रही थी। एक नन्हा सा कुत्ता भीग रहा था, कांप रहा था। रास्ते से गुजरने वाले सिर्फ हंसकर गुजर गए। फिर एक नन्ही सी बच्ची आई, अपनी छतरी उस पर तान दी, अपने उस स्कार्फ से उसका चेहरा साफ किया, फिर उसे मोहब्बत से गोद में उठा लिया। कुत्ते की आंखों में आंसू थे, लेकिन वो आंसू खुशी के थे। दोनों भीगे हुए थे, मगर उनके दिल नर्म थे। यार, अभी तक उस बच्ची के लिए एक लाइक और एक सब्सक्राइब भी नहीं किया तुमने।